हेलो फ्रेंड्स, दिस इज रोशन एंड यू आर वाचिंग रोशन टेक्स इन द यूट्यूब चैनल। आज हम इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाले हैं जेब्रॉनिक्स जेब जुक बार 9000 प्रो 2.1 चैनल डॉल्बी डिजिटल साउंड बार का। आज हम इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करेंगे। इस अनबॉक्सिंग वीडियो में मैं आपको इसके कुछ स्पेक्स फीचर्स भी बताने वाला हूँ और इसका साउंड टेस्ट भी सुनाने वाला हूँ कि इसका आपको साउंड कैसा सुनने को मिलता है। और दोस्तों ये साउंड बार 2.1 चैनल सेटअप के साथ आता है, यानी दोस्तों इस साउंड बार में आपको एक साउंड बार देखने को मिलता है और एक डेडिकेटेड सबवूफर देखने को मिलता है। और इस साउंड बार में आपको डॉल्बी डिजिटल की टेक्नोलॉजी मिलती है। इस टेक्नोलॉजी की मदद से आप सिनेमा हॉल जैसा एक्सपीरियंस अपने घर पे ले सकते हो। जैसा सिनेमा हॉल में आपको साउंड सुनने को मिलता है वैसा ही साउंड आपको अपने घर पे सुनने को मिलेगा। बिना किसी टाइम को वेस्ट ना करते हुए आज की हमारी ये अनबॉक्सिंग वीडियो स्टार्ट करते हैं और इसके बाद मैं आपको इसका एक छोटा सा साउंड टेस्ट भी सुनाने वाला हूँ और इसका एक डिटेल्ड रिव्यू भी आने वाला है। उसमें हम सिर्फ और सिर्फ साउंड टेस्ट करेंगे। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो बॉक्स पैकिंग कैसी देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों यहाँ पे इस बॉक्स पे ऊपर काफ़ी सारे स्पेक्स देखने को मिलते हैं। ब्लूटूथ का वर्जन 5, HDMI, ARC, USB, ऑक्स, ऑप्टिकल, सबवूफर, डॉल्बी डिजिटल प्लस भी देखने को मिल जाता है। अभी हम इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो बॉक्स की पैकिंग कैसी देखने को मिलती है। तो दोस्तों अनबॉक्सिंग काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट थी हमारे लिए। सबसे पहले अभी हम सबवूफर को बाहर निकालते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो सबवूफर कैसे पैक करके आया है। तो दोस्तों अभी हम इसको अनरैप कर लेते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हमें एक वायर्ड सबवूफर देखने को मिलता है। ये कम्प्लीटली वुडन कैबिनेट का है और यहाँ पे आप डिज़ाइन भी देख सकते हो। जेब्रॉनिक्स की ब्रांडिंग देखने को मिलती है और नीचे बेस रिफ्लेक्स पोर्ट है। और दोस्तों यहाँ पे हमें मैनुअल देखने को मिलता है, यूज़र मैनुअल, रिमोट देखने को मिलता है। रिमोट की क्वालिटी भी देख सकते हो कैसी देखने को मिलती है। यहाँ पे हमें स्क्रूज देखने को मिलते हैं, पावर कॉर्ड देखने को मिलती है, देख सकते हो यहाँ पे बैटरी सेल देखने को मिलते हैं। ब्रैकेट्स देखने को मिलते हैं वॉल माउंटिंग के लिए। अभी हम साउंड बार को निकाल लेते हैं। साउंड बार की पैकिंग भी देख सकते हो कैसी देखने को मिलती है। तो दोस्तों मुझे पैकिंग काफ़ी अच्छी लगी है साउंड बार की। अभी हम इसको बाहर निकाल लेते हैं, अनरैप करते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो साउंड बार कितना बड़ा देखने को मिलता है। साउंड बार की डिज़ाइन मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगी है। अप फायरिंग स्पीकर देखने को मिलते हैं, 4 स्पीकर ड्राइवर है। डिज़ाइन काफ़ी जेब्रॉनिक की ब्रांडिंग देखने को मिलती है, ट्विटर्स भी देखने को मिलते हैं यहाँ पे। और दोस्तों यहाँ पे आपको डॉल्बी डिजिटल प्लस की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। और दोस्तों डिज़ाइन देख सकते हो कैसी है। तो दोस्तों ये है हमारा साउंड बार और सबवूफर, देख सकते हो कितना बढ़िया है। अभी हम साउंड टेस्ट करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा साउंड बार कम्प्लीटली सेटअप हो चुका है। अभी मैं इसको टर्न ऑन कर लेता हूँ, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो ये रिमोट है। अभी मैं इसको टर्न ऑन कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये ऑटोमेटिकली ऑप्टिकल पे सेट हो गया है। अभी मैं इसको ब्लूटूथ पे लेके जाता हूँ। ये HDMI का इनपुट है। अभी मैंने इसको ब्लूटूथ पे सेट कर दिया है और यहाँ पे देख सकते हो अभी मैं इसको मेरे इस स्मार्टफोन के साथ पेयर कर लेता हूँ। तो अभी मैं इसको पेयर कर लेता हूँ, ठीक है। तो अभी यहाँ पे हमें पेयर करना है। तो ये पेयर हो चुका है दोस्तों। तो अभी हम साउंड टेस्ट करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैंने वॉल्यूम को इंक्रीज़ कर दिया है।
21, 22, 25.
पीछे राक्षसों को छोड़ महासुर का संहार करना है।